नहमद हुन सल्ला रसुल करीम अम्माबाद पिछले दरस में हमने ये पढ़ा कि क़ुरान किस तरह जमा हुआ किस तरह हम तक पहुँचा तो उसके अंदर हमने ये बहस पढ़ी कि सबसे पहले कुरान हिफज किया गया था कुरान के हाफज सहब कर हफाज थे और क़ीर तदाद में हफाज थे और कसरत से कुरन पढ़ा करते थे नबी रात सलाम के ज़माने में ही कुरान हिफ़ के साथ साथ कुरान लिखा भी गया था आप ख़ुद कुरान को लिखवाया करते थे यानी तहरीरी शक्ल में भी नबी रात साम के ज़माने में कुरान मौजूद था जैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि जब भी क़ुरान उतरता आप हमें बुलाते और हमें कहते कि कुरान लिखो हम कुरान लिखते चमड़े पर या किसी लकड़ी के हिस्से पर कुरान जो है वो लिख लेते और लिखने के बाद हम नबी आतम को लिखा हुआ सुनवाया करते थे अगर कहीं ग़लती हो जाती तो नबी आ सलातम जो है वो हमारी असलाह फरमा देते हमारी ग़लती जो है वो दूर कर देते तो ये सिर्फ़ ज्यादम साबित ही नहीं ये गालबा बारह सहाबे क्राम थे जो कातब वही थे और नबी आई सात से कुरान लिखा करते थे जिनमें अबकर सदीक रज़ील तमर फ़रूक रज़ी ला त स्मान गनी रज़ी तआला रज़ील्ला तै बिन काब रज़ील् तैन ज़ुबैर बिन अव रज़ील् तैन माविया बिन अबी तआला रज़ील् तैन मिन शुभा रजी अल्लाह तआला हो तो ये सहाबिक कराम वो थे जो कातब वही थे और कुरान जो है वो लिखा करते थे हज़रत स्स्मान गनी रज़ी रजील् तैन फ़रमाते हैं कि आप रिसम का ये मामूल था कि जब वही आती क़ुरान का कोई हिस्सा आता आप बुलाते हमें और कुरान लिखवाते और ये भी कहते कि कुरान की ये आयत फलाँँ आयत के बाद लिखनी है ये आयत इस सूरत में फलाँ आयत के बाद या फलाँ आयत के आयत से पहले लिखनी है यानी ये जो तरतीब है ना सूरतों की तरतीब है पारों की तरतीब है आयात की जो तरतीब है ये भी नबी सात असलम ने ही लिखवाई हुई हैं ऐसा नहीं है कि ये बाद में ऐसी लिखा गया है बल्कि नबी रिसात सलाम के ज़माने में आपने खुद ये पारों की तरतीबूरतों की तरतीब आयात की तरतीब रकुओं की तरतीब ये सारी तरतीब नबी आसात व्लाम के ज़माने में लिखी गई थी और साहब इक्राम ने इसको जो है वो लिखा हुआ था तो कुरान नबी लात व्लाम के ज़माने में हिफ़ज़ भी किया गया और हिफ़ज़ करने के साथ साथ कुरान लिखा भी किया व आखिर उदावाना आलद रबालमी